Hello everyone, welcome to our YouTube channel. We are discussing Class-6 Odisha Adarsh Vidyalaya Subject Science Annual Examination 2024-25 Most Probable Question Answer Short Type. Last video रे question number 7 पर्यंत डिस्कस करथिले. Previous year questions all subjects PDF Class 6 रो अपलोड करा जायछि. जदि देखि ना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे ता लिंक दिया जायछि. आ annual exam रो टाइम टेबल मध्ये लिंक दिया जायछि. ताको डाउनलोड करके देखि परिबा. एबे स्टार्ट करिया. हमर ऑनलाइन क्लास चलीछि. हमर ऑनलाइन क्लास अटेंड करिया पई you can call us or send WhatsApp message. Our mobile number is 6372482818. ऑनलाइन क्लास से all subjects पढ़ा जाए. कंटिन्यू करिया. क्वेश्चन इज why are fossil fuels considered non renewable resources? फसिल फ्यूल मान को कहीं नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स बोली कहा जाए. नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस गुड़ाक हूँ से संपद बा से रिसोर्स गुड़ाक जो मैंने पुनः नवीकरण हो पारती ना. थरे यूज करदेवा फल से गुड़ाक संपूर्ण भाव में सरी जाए. तो ये कहीं फसिल फ्यूल को नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स कहा जाए कारण यहाँ थरे यूज करदेला आउ तैयारी हेब ना. टे एक्सप्लेन करके लिख यहाँ 2 कि 3 मार्क्स आसवार संभावना अच्छे. आंसर लिखा fossil fuels are considered non-renewable because they take millions of years to form from the remains of dead plants and animals. मृत उद्भिद एवं प्राणी मानक शरीर यह तैयारी होगापी मिलियंस ऑफ इयर्स लगी है, लाख्स ऑफ इयर्स लगी है. वन्स यूज्ड थरे जदि व्यवहार कर दिया जाए दे कैनॉट बी रिप्लेनिश्ड से आउ थे पुनः भरण हो पारती ना विदिन ए ह्यूमन लाइफ स्पान. एक मनुष्य जीवन काल मध्य माने अबाउट 100 इयर्स भितर यह पुनः हो पार ना. लीडिंग टू इवेंचुअल डिप्लीशन एवं यह फल इवेंचुअल डिप्लीशन मीन्स धीरे धीरे समाप्त हो जाए. तो धीरे धीरे यह समाप्त आड़ को ही गति कर कारण अल्प समय मध्य एगुड़ाक तैयारी हुए ना. फसिल फ्यूल एग्जांपल गुड़ाक हूँ कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 इज व्हाट रोल डू सोलार पैनल्स प्ले इन कंजर्विंग नेचुरल रिसोर्सेस? प्राकृतिक संपद संरक्षण में सोलार पैनल किपरि सहायता करिथाय. सोलार पैनल एगुड़ाक हूँ से पैनल्स जहाँ साहाय्य आम सौर शक्ति इलेक्ट्रिसिटी पाई पारंते. आंसर लिखा सोलार पैनल्स हेल्प कंजर्व नेचुरल रिसोर्सेस बाय कन्वर्टिंग सनलाइट इनटू इलेक्ट्रिसिटी. सूर्य किरण को विद्युत रे परिणत करिथाय. यह आमको एहिपरि भाव सहायता करिथाय. नेक्स्ट रिड्यूसिंग द नीड फॉर फसिल फ्यूल. आम आउ फसिल फ्यूल आवश्यक करती ना. फसिल फ्यूल कोल, कोयला, पेट्रोलियम, पेट्रोल, डीजेल इत्यादि, किरोसिन इत्यादि, नेचुरल गैस जोटा सीएनजी. नेक्स्ट घरे जो गैस आम यूज करती रोसई से गुड़ाक सब फसिल फ्यूल. तो तापर आमको डिपेंड करने को पड़े ना. व्हिच आर नॉन रिन्यूएबल जो गुड़ाक नॉन रिन्यूएबल अटे. दिस क्लीन एनर्जी सोर्स रिड्यूसेस एयर पॉल्यूशन. यह मध्य वायु प्रदूषण को रखी थाए एंड लोअर्स द कार्बन फुटप्रिंट. एवं आम वायुमंडल में आटमोस्फीयर कार्बन फुटप्रिंट मीन्स कार्बन गैस परिमाण को मध्य ह्रास कर सहायक होता है. यहाँ जमी देखिपार पिक्चर में घर छात्र लगे पड़े एवं सूर्यकिरण या पड़े से पुणी इलेक्ट्रिसिटी उत्पन्न होता है. नेक्स्ट क्वेश्चन 10 क्वेश्चन इज डिस्क्राइब द कॉन्सेप्ट ऑफ रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस विथ एग्जांपल. रिन्यूएबल एवं नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस क्या कहुए उदाहरण सहित लिख. तुम लिख रिन्यूएबल रिसोर्सेस आर दोज दैट कैन बी रिप्लेनिश्ड नेचुरली ओवर टाइम. समय अतिक्रांत होगा सहित एगुड़ाक नेचुरली प्राकृतिक भाव में ऑटोमेटिकली रिप्लेनिश माने पुनः भरण हो जाती से गुड़ाक रिन्यूएबल कहा जाए. जपरिक सच एज सोलार एनर्जी जो सौर शक्ति, सूर्य किरण शक्ति, आउ विंड पवन शक्ति, आउ वाटर. नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस लाइक नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस गुड़ाक जपरिक कोल, कोयला, ऑयल, पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस आर फाइनाइट. फाइनाइट मीन्स एगुड़ाक एक सीमा अच्छी माने तार गोटे परिमाण निर्दिष्ट अच्छी. एंड कैनॉट बी रिप्लेस्ड वन्स डिप्लेटेड. एवं थरे सरीगले आउ ताहाकू पुनः भरण हो पार ना. नेक्स्ट वीडियो रे एठू कंटिन्यू करिवा एमसीक्यू डिस्कस करिवा. जदि आम चैनल को प्रथम थर विजिट कर निश्चय यहाँ सब्सक्राइब करनब, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डाउनलोड करनब एवं से भाव में प्रैक्टिस कर. किसी भी डाउट थी आम व्हाट्सएप मोबाइल नंबर 6372482818 निश्चय कांटेक्ट कर. Soon we will meet in a new video. Please like the video and share among your friends. Thanks for watching.